अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है और प्रेगनेंसी के 1.5 महीने पे वो अपना अल्ट्रासाउंड कराती है और अगर उसमें बच्चे की धड़कन नहीं आती है तो कई बार ऐसे में डॉक्टर आपको 15 दिन के बाद फिर से अल्ट्रासाउंड कराने की एडवाइस करते हैं। और अगर 15 दिन बाद भी यानी कि 2 महीने होने पर भी आपके बच्चे की धड़कन नहीं आती है तो ऐसी प्रेगनेंसी को हम खराब प्रेगनेंसी मान के चलते हैं, यानी कि इस प्रेगनेंसी में कोई खराबी थी जिसको हमारा शरीर खुद पहचान लेता है और ऐसी प्रेगनेंसी या तो आगे बढ़ती नहीं है या हमारा शरीर उसको खुद आगे नहीं बढ़ने देता है। तो इस तरह की सिचुएशन अगर आपके साथ है कि 2 महीने की प्रेगनेंसी हो गई है फिर भी बच्चे की धड़कन नहीं आई है, तो ऐसे में आप ये चीज़ मान लें कि आपकी प्रेगनेंसी अनहेल्दी थी जिसमें ग्रोथ होने के चांसेस ना के बराबर होते हैं और ऐसे में डॉक्टर आपको अबॉर्शन की एडवाइस करते हैं जिसको कि आपको मानना है।